Yes, good morning everyone. Welcome to the class. This is Rita ma'am, your history and civics teacher. And today we are going to do civics. Because so many days we are doing history. So today we are going to do civics. Yesterday we have also done civics chapter power sharing. And today we are going to do chapter federalism. Okay, dhyan se sunna, seedhe baith jao. Theek hai? Uthe beta video on kar, I want to see you. ओके हाँ जी ठीक है बेटा. अंशिका कौशल वीडियो ऑन, लवप्रीत कौर वीडियो ऑन. यस ओपन योर बुक, दिस इज योर बुक, यू कैन वॉच ऑन द स्क्रीन. ठीक है आपको दिखी ये वाली बुक. चैप्टर वन यस्टरडे वी हैव डन एंड नाउ टुडे वी आर गोइंग टू डू चैप्टर टू फेडरलिज्म. You have done yesterday chapter federalism? No, आज ही करें. ठीक है बेटा. Good morning ma'am. Good morning my dear. Good morning बेटा. हाँ जी federalism करने से पहले let me check you. थोड़ा सा आपको check करें. जहां से भूलेगा कोई बात नहीं. No problem at all. We will help each other. ठीक है. Let me unmute Chetan. हाँ चेतन, चेतन बर्थडे बर्थडे मना के हटा लगता है वो खूब डेकोरेशन बलून की हुई पड़ी है. हाँ चलो अनम्यूट कर बेटा. चेतन व्हाट डू यू मीन बाय फेडरलिज्म? वेल फेडरलिज्म इज अ काइंड ऑफ सिस्टम इन व्हिच देयर आर टू और मोर टाइप्स ऑफ गवर्नमेंट. ईच लेवल ऑफ गवर्नमेंट हैज इट्स ओन जस्टिफिकेशन, नो सॉरी ज्यूरिडिक्शन, एरिया ऑफ कंट्रोल. And in specific matters of jurisdiction and taxation and administration, third was that jurisdiction of each level of government are specified in the constitution. Mm-hmm. Means that for everyone there was a unique one and all are specified. Fourth was the fundamental provisions of constitution cannot be changed by one level of government. Means that everyone should must be agree with the decision of one. Then only the changes may occur. And fifth was in disputes, the court, if there was disputes between all the levels of government, then the court has to interrupt and the court will make the changes according to the constitution and make the final decision. And I think I have done with 5 points. ठीक है ठीक है. खाली definition पूछनी हो एक line में तो फिर वो तू क्या बताएगा? मैंने 5 मार्क्स का आंसर बताया जो मैंने पेपर में लिखा. 5 पॉइंट बता दिए, तू ज्यादा दूर चला गया है ना. अंश अपनीत, अपनीत बेटा अनम्यूट योरसेल्फ. मैम फेडरलिज्म इज अ सिस्टम इन व्हिच द गवर्नमेंट पावर इज डिवाइडेड बिटवीन सेंट्रल अथॉरिटी एंड वेरियस कॉन्स्टिट्यूट्स. यस दिस इज द परफेक्ट डेफिनेशन बेटा. जब हम डेफिनेशन की बात करेंगे तो खाली एक लाइन लिखेंगे. Federalism is a system of a government in which power is divided between central authority and its various constituent units. Various constituent units means state level or local level. Now open your book, page number. I'm having page number 14. What is federalism? Screen pe dekho. Haan ji Ansh, Lavpreet, Himani, beta video on. Sameer, Sanjeev, Harshvardhan, Tarat, video on. Otherwise, I'm going to remove it. मैंने आज 5 क्वेश्चन इस चैप्टर के करवा देने आपको 30 मिनट्स में. सो मेक श्योर दैट योर वीडियो मस्ट बी ऑन इफ यू वांट टू एंजॉय द लेसन. अदरवाइज इट विल टेक ओनली 2 सेकंड टू मी टू रिमूव यू. ठीक है आराम से पढ़ेंगे, आधा घंटा आराम से पढ़ेंगे. कुछ लिखना नहीं है आज हमने. जस्ट वी विल राइट क्वेश्चन एंड हिंट बिकॉज योर प्रेजेंटेशन ऑफ द आंसर मस्ट बी इन अ गुड वे. ठीक है चलो. वट इज फेडरलिज्म बेटा? ऑल इंट्रोडक्शन first paragraph full introduction, you can add some of the lines in any question. ठीक है वो सब ऐसे ही है, introduction है. समीर थोड़ा ठीक हो के बैठ बेटा. समीर तेरा face clear नहीं है. हाँ अभी ठीक है now okay. Yes. तो second paragraph. Take a pen in your hand. Federalism is a system of a government in which power is divided between a central authority and its various constituent units of the country. Usually a federalism has two level of government, one at the entire country and for few subjects and a common national interest.
इंटरेस्ट तक ब्रैकेट बंद कर, दिस विल बी डेफिनेशन और मीनिंग एंड यू विल एड दीज थ्री फोर लाइन्स इन एवरी क्वेश्चन ऑफ फेडरलिज्म. इस चैप्टर का कोई भी क्वेश्चन आता है फेडरलिज्म से, आपने सबसे पहले ये वाली इंट्रोडक्शन डालनी है, डेफिनेशन डालनी है, देन यू विल स्टार्ट. हाँ चेतन, अनम्यूट कर लियो बेटा. मैम, कैन यू रिपीट व्हाट यू जस्ट डिड नाउ? आई वाज लाइक टॉकिंग विद समवन. ओके, कैन यू जस्ट रिपीट व्हाट यू रिट नाउ? सेकंड पैराग्राफ फ्रॉम द बिगिनिंग. Federalism is a system of a government in which power is divided between central authority and its various constituent units of the country. Usually, a federalism has two levels of government. One of the government for entire country is usually responsible for the two subjects for common national interest. यहाँ तक आपकी definition है, short paragraph. Okay. चलो. Now, second question. बेटा पहले ना open your copies. Grade 10, open your copies. Write down today's date. घबराना नहीं है, आराम से तैयारी करेंगे इस चैप्टर की. आज करवा रही हूँ, आई डोंट नो कि उसके बाद कब होना ये चैप्टर. ठीक है, चैप्टर फेडरलिज्म आपको बहुत दिख रहा, विजिबल है ना. हाँ जी, टुडे डेट इज 20 मार्च. राइट नाउ टुडे डेट 20 मार्च. Chapter Federalism. And question is, beta, first question we are going to do. Question number one. What is federalism? लिखते जाओ बेटा, कॉपी पे लिखते जाओ प्लीज. आंसर नहीं लिखना, बस क्वेश्चन लिखो और हिंट लिखेंगे, बस दैट्स ऑल. What is federalism? Explain its features. Explain its features. Beta, 5 marks. 5 marks. Beta, video on Himani. Gurpreet, Stuti, Taranjot, video on. So this is the first question. Now open your book again. Next page. It is written. Beta, page number mere paas hai 15. 15 page pe here it is written. Can you see the book? Bold mein likha hai. Even ye orange or brown color se 1, 2, 3, 4, 5, 7 points are given here. So these 7 points are your 7 features. But in exam you will write only 5 because question carry only 5 marks. So 5 features ही लिखने हैं आप. ठीक है, question carry only 5 marks, then you will write only 5 features. Right? But ये देख लेना, जो अच्छे से आते हैं हम वही वाले features लिखेंगे, वो नहीं लिखेंगे जिनमें हमें डाउट है. Right? So now we are going to discuss 5 features along with heading. Show me thumbs up if you are ready. थैंक यू अपनीत, उदय, हर्षवर्धन, गुरवीर, अंश, उदय, थैंक यू बेटा, चेतन, थैंक यू सो मच. स्तुति, कैमरा ऑन कर बेटा. गुरप्रीति मानी, कैमरा ऑन करो बेटा. हाँ जी, नाउ टेक अ पेन एंड पेंसिल इन योर हैंड. यू विल नॉट राइट एनीथिंग ऑन कॉपी, क्वेश्चन यू हैव रिटन, दैट्स ऑल. हाँ जी, थैंक यू क्रिश. यस, फर्स्ट पॉइंट, टू और मोर लेवल ऑफ गवर्नमेंट. First point, two or more than two levels of government. This will be heading. अब आप ये रोकिए मैडम, heading तो एक लाइन की है, तो हम इसकी explanation क्या लिखेंगे, है ना? You will add here introduction. इसी में definition और introduction भी डाल सकते हैं. या उसके बाद वाली जो लाइन दी है ना, जहां मैंने डेफिनेशन ब्रैकेट में करवाई है, उसके नीचे दिया द अदर्स आर द गवर्नमेंट एट द और अदर तक. द अदर से लेकर अदर तक आप फर्स्ट पॉइंट भी बना सकते हो, या ये वाली इंट्रोडक्शन डाल सकते हो,
जो इंट्रोडक्शन डाली है वो फर्स्ट पॉइंट बना सकते हो, सूटेबल है, ठीक है। हेडिंग वही रहेगी, टू और मोर देन टू लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट, टू और मोर लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट। नाउ सेकंड पॉइंट, सेम सिटीजन सेपरेट ज्यूरिस्डिक्शन, जहां पर लिखा ना पिंक कलर में बॉर्डर में लिखा ज्यूरिस्डिक्शन, चाहे तो वही हेडिंग बना लो ज्यूरिस्डिक्शन। ज्यूरिस्डिक्शन मीन्स द एरिया ओवर विच समवन हैज लीगल अथॉरिटी, एक एरिया जिसने किसी को लीगल अथॉरिटी मिली हो उसको ज्यूरिस्डिक्शन बोलते हैं, राइट। ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज और अदर सर्टेन काइंड ऑफ सब्जेक्ट्स। नाउ थर्ड, सुपीरियरिटी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, हेडिंग बना लो, जहां थर्ड पैरा लिखा ना उसकी हेडिंग बना लो सुपीरियरिटी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। सुपीरियरिटी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, दिस विल बी थर्ड पॉइंट। नाउ फोर्थ, इट इज रिटन फोर्थ, मैं पढ़ रही हूँ, द फंडामेंटल प्रोविजन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कैन नॉट बी यूनिलैटरली चेंज्ड बाय वन लेवल ऑफ द गवर्नमेंट, कंसेंट ऑफ बोथ ऑफ द लेवल। तो यहां पर आप हेडिंग बनाओगे फोर्थ पर, रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन। गुरवीर अनम्यूट योरसेल्फ, गुरवीर आर यू राइटिंग, शो मी योर बुक, गुड मॉर्निंग, शो मी योर बुक इन कैमरा, इसको जरा हेडिंग बना रहे हो, कहां हेडिंग बना रहे हो ना आप? यस मैम, मैं लिखता है, ठीक है ठीक है ठीक है। हां जी, रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन फोर्थ। नाउ फिफ्थ, जहां लिखा ना कोर्ट्स हैव पावर टू इंटरप्रेट, यहां पर हेडिंग बनाओ सुप्रीम अथॉरिटी ऑफ द कोर्ट्स, सुप्रीम अथॉरिटी ऑफ द कोर्ट्स। नेक्स्ट बेटा सिक्स्थ छोड़ो, सिक्स्थ में इतना कुछ खास नहीं है, आप सीधा आ जाओ सेवेंथ पे। सिक्स एक बार पढ़ लेना बस, उसको फाइव मार्क्स आंसर में मत डालना, आप सीधा आओ सेवेंथ पे। हियर इट इज रिटन द फेडरल सिस्टम दस हैज ड्यूल ऑब्जेक्टिव्स, गॉट इट, इसकी हेडिंग बनाओ ड्यूल ऑब्जेक्टिव। ड्यूल ऑब्जेक्टिव्स हेडिंग बनेगी, ड्यूल ऑब्जेक्टिव, ड्यूल मतलब डबल, ड्यूल सिम फोन होते हैं ना जिसमें दो सिम पड़ती हैं, तो ड्यूल ऑब्जेक्टिव फेडरलिज्म डबल रोल भी प्ले करता है। तो दिस इज द सेवंथ सिक्स्थ पॉइंट। Now we have done sixth point from seven, but in exam you will write five only. ठीक है, अच्छे से इसको learn कर लेना, and you can, हाँ अगर doubt है कि पता नहीं this point will be wrong or right, then you can add one more. तो six लिखा ना, otherwise if you are very much confirm about the five points, तो फिर writing the sixth point wastage of your effort. Effort ही जाएगा आपका, उसको भी फायदा नहीं है, ठीक है? Ma'am. हाँ बेटा. Ma'am, can you repeat all points because I have written only five? हाँ जी हाँ जी, sure बेटा sure. हाँ जी, first point, two or more levels of government. Second point, jurisdiction. Third point, superiority of the constitution. Fourth point, rigid constitution. Fifth point, supreme authority courts. Next, dual objectives. Done, beta. अच्छा rigid क्या होता है? बीच में पूछा नहीं तो करो ना, doubt hand raise करके rigid constitution एक मैंने लिखा। शुभम अनम्यूट करे खुद को। Ansh, you have raised hand, beta. Ansh, want to say something, beta? Ma'am, rigid means strong. Strong. तो हाँ, strong भी कह सकते हैं. अच्छा, थोड़ा explain कर तो जरा कैसे? नहीं तो अपनी इससे पूछते हैं. बता तो जरा कैसे?
हम यहाँ लिखा रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बहुत रिजिड है, या आपने कहा कि स्ट्रॉन्ग है, तो कैसे स्ट्रॉन्ग है थोड़ा सा बताना मुझे। चलो क्रिश अनम्यूट योरसेल्फ बेटा। अनम्यूट करना मैम। मैम सख्त है, सख्त सख्त है, हार्ड है, हार्ड। पहले जहाँ पे लिखा ना रिजिड, रिजिड का मीनिंग लिखो अपनी बुक पे, हार्ड। ऑल द स्टूडेंट्स विल राइट द मीनिंग ऑफ रिजिड। सही है मेरा। हाँ सही है क्रिश, पर तू मुझे और बताएगा कुछ। हाँ रिजिड का मीनिंग तो हार्ड कह दिया। अब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हार्ड है, ठीक है। हार्ड कैसे है? हर्षवर्धन अनम्यूट योरसेल्फ। हर्षवर्धन नॉट ऑडिबल। हाँ जी चेतन अनम्यूट योरसेल्फ। हाउ आर कॉन्स्टिट्यूशन इज हार्ड? नाउ क्रिश इज सेइंग हार्ड है, अंश इज सेइंग कि हार्ड है, तो हाउ आर कॉन्स्टिट्यूशन इज हार्ड? Once again, good morning, ma'am. The answer from my side is that it is rigid because it cannot be changed by the impact of one level of government. It requires the enforcement of all levels of government together to make certain changes. Otherwise, no changes are provisional or no change will occur. Yes, ma'am. Done. Consent of both the levels is required. ऐसा नहीं है कि रात को सोए सोए हम सुबह उठे और हम constitution में चेंज कर रहे हैं। तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन काफी रिजिड है। चेंजिंग अभी 370 लगा तो 370 हटाया, तो 370 को हटाना कोई मामूली बात नहीं थी। 370 क्या था संजीव? अनम्यूट योरसेल्फ। 370 क्या था? अभी हटा दिया ना हमने, हमने मतलब इंडियन गवर्नमेंट ने, रीता मैम ने नहीं, ग्रेट 10 ने नहीं, इंडियन गवर्नमेंट ने। संजीव अनम्यूट कर बेटा। हाँ गुड मॉर्निंग बेटा। 370 क्या था? What was 370? हटा दिया गया। Finish. Now it is finished. बड़ा हो हल्ला मचा था 2 महीने जब वो बच्चे स्कूल बंद रहे, तो क्या था ये? न्यूज़ भी देखा करो, this thing आया है, also this is the class. आस्तिक जोशी, unmute yourself. बेटा yes ma'am. Good morning. What was 370? Ma'am, when that Jammu and Kashmir was given special status. And now it is having special status? No, ma'am, it is now union territory. हाँ, now under central government. Yes, पहले क्या था कि जम्मू कश्मीर का अपना अलग से constitution था, अपना अलग ही prime minister governor होता था, अपने अलग ही rule होते थे, they never follow Indian rule. But अभी ये 2016 में हटा है, अगस्त में ना 2016 के 19 में, मैं कंफर्म करके आपको व्हाट्सएप कर देती हूँ फिर मैं, है ना। तो अब ये हट गया, अब नाउ जम्मू कश्मीर इज नॉट हैविंग एनी काइंड ऑफ स्पेशल स्टेटस। अब जम्मू में हम भी लैंड खरीद सकते हैं, हम भी अपनी प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, और साथ में हमारे फोन सिम भी वहां पर चलेंगे। पहले हमारे फोन और सिम्स वहां नहीं चलती होती थी। सो नाउ जम्मू कश्मीर एक यूनियन टेरेटरी बन गया, साथ में लद्दाख, तो नाउ इट इज यूनियन टेरेटरी। तो 370 हट गया। तो ये 370 हटा था, इट वॉज नॉट एवरी वन्स कप ऑफ टी, मामूली बात नहीं थी। तो कुछ भी चेंज जो हम करते हैं ना, आस्तिक ने बताया रिजिड होता है कॉन्स्टिट्यूशन, हार्ड होता है, इसे हम आसानी से चेंज नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा अभी किसान बिल पास हुआ, किसान बिल पास होना वॉज नॉट अ माइनर थिंग। कोई भी कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज होता है, बिल पास होता है, तो आर कॉन्स्टिट्यूशन इज रिजिड, इट टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम, ठीक है। बोथ द लेवल्स ऑफ द गवर्नमेंट वहां पर बैठते हैं और फिर चेंजेस होते हैं, तो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन सबसे हार्ड है, ठीक है। देन सुपीरियर अथॉरिटी ऑफ द कोर्ट, कोर्ट के ऊपर कुछ नहीं है, विच इज द बैक्स कोर्ट ऑफ द कंट्री। नमन जैन अनम्यूट योरसेल्फ। Yes, ma'am. Which is the highest court? Apex court? Supreme court. Supreme court. Where it is situated? Delhi. Okay, very good. So, Supreme court se upar hum local court se hum ja sakte hain high court. High court ke baad Supreme court appeal kar sakte hain, but Supreme court is the highest court, uska decision hume manna padta hai. Right. Then dual objective do tarike se kaam karta hai.
दो तरीके कौन से हैं? उदय अनम्यूट योरसेल्फ। यस मैम। डू यू ऑब्जेक्टिव कैसे है पैटर्न का? मैम मतलब कि वो प्रमोट एंड सेफगार्ड द यूनिटी ऑफ कंट्री एंड सेकंडली इज टू एंड सेकंड इज टू अकोमोडेट द रीजनल डाइवर्सिटी। हां, सेफगार्ड द यूनिटी ऑफ द कंट्री एंड प्रमोट द यूनिटी ऑफ द कंट्री, दोनों चीजों को प्रमोट करता है फेडरलिज्म। कैसे करता है? बिकॉज़ सेंट्रल लेवल, स्टेट लेवल, लोकल लेवल इकट्ठे होकर काम करते हैं। ठीक है, चलो नाउ शो मी थम्स अप इफ दिस क्वेश्चन इज क्लियर टू यू। थैंक यू देन, थैंक यू वेरी मच, थैंक यू ऑल, थैंक यू ऑल। यस बलकरन वीडियो ऑन कर, करण गुरप्रीत। नाउ सेकंड क्वेश्चन, ओपन योर कॉपीज अगेन एंड राइट डाउन क्वेश्चन नंबर टू। What is the difference between coming together and holding together federations? मैम कमिंग टुगेदर एंड होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन, उसके आगे ये बेटा बुक खोलो। व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय कमिंग टुगेदर एंड होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन? नोट डाउन, यू विल नॉट नोट डाउन द आंसर, वी विल मार्क फ्रॉम बुक ऑन। Anish beta, you raised hand. Anish. Ma'am, answer. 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 हाँ answer दे रही हूँ बेटा, answer दे रही हूँ। Question note down करो। Ma'am बस। This question also carry 5 marks. वैसे तो ये 3 में ही बनता है, 5 में आपका कम नहीं है। 3 marks नहीं कर रहे हो आप ये question. मैं यहाँ लिख देती हूँ बेटा, आप भी लिखो 3 marks. अगर फाइल में आएगा तो यू विल हैव इंट्रोडक्शन, डेफिनेशन, एग्जांपल। ओके चलो, नाउ ओपन योर बुक, सेम पेज, उसी पेज पे आ जाओ। उसके नीचे ही दिया है, ड्यूल ऑब्जेक्टिव के नीचे द एग्जैक्ट बैलेंस, इसको छोड़ दो, दिस विल बी इंट्रोडक्शन। ओके, द एग्जैक्ट बैलेंस up to formed, have been formed, this will be introduction. Okay, copy pe nahi likhna, bas yahi mark kar introduction. Now first point for coming together, actually first paragraph is for coming together or second paragraph holding together. So first paragraph mein se hum log 3 points le lenge, second paragraph mein se 3 points le lenge. अब मैं बता रही हूँ, ध्यान से सुनो। टेक अ पेन इन योर हैंड, समीर ध्यान दे बेटा, मार्क करो। हाँ जी, द फर्स्ट रूट इन्वॉल्व्स इंडिपेंडेंट स्टेट्स कमिंग टुगेदर ऑन देयर ऑन टू फॉर्म द बिगर यूनिट, सो दैट बाय पूलिंग सोवेरिटी एंड रिटेनिंग आइडेंटिटी दे कैन इंक्रीज देयर सिक्योरिटी। दिस विल बी फर्स्ट पॉइंट। क्रिश मार्क करा है? हाँ जी, सेकेंड पॉइंट एग्जैक्टली, नेक्स्ट लाइन, द टाइप ऑफ कमिंग टुगेदर इंक्लूड यूएसए, स्विट्जरलैंड एंड ऑस्ट्रेलिया। दिस विल बी सेकेंड पॉइंट, अभी कमिंग टुगेदर के लिखवा रही हूँ। नेक्स्ट पॉइंट, इन द फर्स्ट कैटेगरी ऑफ फेडरेशंस ऑल द कॉन्स्टिट्यूएंट स्टेट्स यूजुअली हैव इक्वल पावर आर स्ट्रॉन्ग विज़र्विस फेडरल गवर्नमेंट। दिस विल बी थर्ड पॉइंट। अंश मार्क कर रहा है बेटा, ओके नाउ होल्डिंग टुगेदर में आ जाओ बेटा, एंड मेक श्योर दैट यू पीपल विल डू दिस क्वेश्चन लाइक दिस इन बिटवीन लाइन, इसके बीच में ऐसे लाइन लगा के फिर करोगे। इधर आप लिखोगे कमिंग टुगेदर, इधर लिखोगे होल्डिंग टुगेदर,
Now 3 points for there and 3 points for this side. Okay, beta. हाँ जी, now holding together. The second route is where a large country decides to divide its power between constituent states and national government. This will be first point. Now second point. India, Spain and Belgium are examples of this kind of holding together federation. क्योंकि हमने central government को ज़्यादा strong बनाया है. Third point, in this second category, the central government tends to be more powerful vis-a-vis states. Very often, different constituent units of the federation have equal powers. Powers तक करना उसके बाद नहीं करना. सिर्फ powers तक करना उसके बाद नहीं करना. ठीक है? Now done 3 points for each. Show me thumbs up if this question is clear to you. Thank you, Amit, Sanjeev, Gurbir, Anshika, Avishi, Himani, Ansh, Tamanna, Sanjeev, Naman, Harshwardhan, Inderpreet, Chetan. Thank you so much, Astik Joshi. Acha, Tamanna, unmute yourself. Yes, ma'am. Beta, what will be the next question? Jo ma'am batayenge, any idea? What makes India a federal country? Yes, open your page, open your book, next page. What makes India a federal country? अच्छा इसमें काफी ज़्यादा confusion रहती है बच्चों. What makes India a federal country? कुछ नहीं करना, इसमें federalism की definition डालनी है, वो जो पीछे करके आई है ना, definition डाल के तो ये तीनों point डाल देंगे. Union list, concurrent list, state list. Now write question number 3. Question number 3. What makes India a federal country? You will get this answer from page 1670. Okay, means you have to write the definition. दो तीन feature लिखने हैं, feature भी लिख सकते हो और उसके बाद तीनों की तीनों list, union list, state list, concurrent list. Okay बेटा, इसमें कोई confusion नहीं होनी चाहिए. चाहो तो ना आप end में वो लिख सकते हो, judiciary वाला paragraph last में दिया, judiciary paragraph. Don't write Jammu Kashmir. Special status, don't write. Done, beta? Sure. This much only. And now we are going to end up the class. ठीक है, तो बाकी जो क्वेश्चन रह गए इन आर नेक्स्ट क्लास वी विल डू. एंड इफ यू फील एनी काइंड ऑफ डाउट और वाइल राइटिंग और वाइल लर्निंग देन यू आर फ्री टू फील फ्री टू आस्क एनी डाउट. हां जी अंश बेटा, अनम्यूट कर रही हूं. क्या हो गया? केमिस्ट्री का चैप्टर 1 कब कराओगे? कौन सा चैप्टर 1 बेटा? कोई नेशनलिज्म यूरोप, यूरोप वाला करना. कितनी बार तो मैं वैसे करवा चुकी हूं यूरोप वाला. चलो अगली बार आपका ईएफजी का लेसन कब है? मंडे को. ठीक है अंश, मंडे को यूरोप करवाती हूँ. ठीक है, एग्री? चलो ठीक है. ओके बेटा, थैंक यू एंड हैव अ वंडरफुल डे. स्टे होम, स्टे सेफ. थैंक यू बेटा.